हेलो दोस्तों, ये आदमी एक दिन दूसरे रास्ते से घर जा रहे थे। इसे रास्ते में जले हुए बाइक मिला। इसे देखने के बाद ये दोनों दोस्त अपने घर पे ले गया बाइक इसे मॉडिफाई करने के लिए। इसे लास्ट में देखने के बाद आप भी कहेंगे कैसा बाइक बना दिया। जले हुए बाइक को मॉडिफाई करके इस आदमी ने ऐसा बाइक बना दिया। इसे देखने के बाद आप भी कहेंगे। इसे देखने के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब और इंडिया लाल ज़्यादा सब्सक्राइब करेंगे। और इसे देखते हैं कितना लोग आप कमेंट करते हैं। इसे देखने के बाद आप देखते ही इसे कमेंट जरूर कीजिएगा। और इसे देखने के बाद आप भी कहेंगे कैसा सुपर बाइक बना दिया।